शिकायत उसकी खुद से है, शिकायत उसकी खुद से है कि मैं खुद क्यों नहीं खुद सा हो पाया। नमस्कार, मैं गरिमा उर्विशा आप सभी का यहाँ स्वागत करती हूँ और बहुत बहुत धन्यवाद जश्न उत्सव की पूरी टीम को जिन्होंने मुझे यहाँ पे इनवाइट किया है। और थैंक यू, स्पेशल थैंक्स फॉर मॉडर्न दिल्ली इन्फोटेक जिन्होंने इस जश्न उत्सव का जो इवेंट है इसको इतना सपोर्ट किया है। और ये बहुत कम ही समय में जश्न उत्सव ने मधेपुरा के तमाम वैसे लोगों को जो लिखने पढ़ने के शौकीन हैं लेकिन उन्हें कोई मंच नहीं मिल पाता है, उन्हें ये मंच प्रोवाइड किया है। इसके लिए मैं उनके तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। आइए मैं आज आप सबों के साथ पेश करती हूँ अपनी एक रचना जो मैंने खुद लिखी है। मेरी रचना है शिकायत उसकी खुद से है, शिकायत उसकी खुद से है कि मैं खुद क्यों नहीं खुद सा हो पाया। शिकायत उसकी खुद से है कि मैं खुद क्यों नहीं खुद सा हो पाया। कई उम्मीदें धरी रह गई, कई उम्मीदें धरी रह गई, कई ख्वाहिशों पर जंग लग गए और अब उनके पूरे होने की कोई उम्मीद भी नहीं है। अब मैं ये उम्मीदें किसी और से करता हूँ, अब मैं अपने ख्वाहिशों के पूरी होने की उम्मीदें किसी और से करता हूँ। आरज़ू होती है, दिल भर सा जाता है, सोचकर ये सोच कर दिल भर सा जाता है कि अब भी मेरापन कुछ आधा सा है, अब भी मेरापन कुछ आधा सा है। जिंदगी चल तो रही है, जिंदगी चल तो रही है, अपने साथ उनके न होने का सिकंड हो रही है। जिंदगी चल रही है लेकिन अपने साथ उनके न होने का सिकंड हो रही है। जिनका होना जरूरी था, मेरा मुझ जैसा होना जरूरी था, मेरा मुझ जैसा होना जरूरी था। जरूरी था मेरे खिलखिलाते होठों पर मेरी हंसी का होना, मेरे होठों पर मेरी हंसी का होना जरूरी था। मेरे खुले लटों में आवारगी का होना जरूरी था। उन जज्बातों का मुझ में होना जिसे मेरे होने पर घमंड था, उन जज्बातों का मुझ में होना जरूरी था जिसे मेरे होने पर घमंड था। अजीब है ना, ये सब बहुत अजीब है। ये शिकायतें हैं तो खुद से सवाल भी बहुत हैं। मैं नहीं तो फिर कौन हूँ, मैं नहीं तो फिर कौन हूँ। कल बगल वाली दीदी ने मुझे मेरे नाम से पुकारा था, कल बगल वाली दीदी ने मुझे मेरे नाम से पुकारा था। शायद मैं वही हूँ, शायद मैं वही हूँ, लेकिन क्या बस इतना मेरेपन के लिए काफ़ी है। लेकिन क्या बस इतना हो जाना मेरेपन के लिए काफ़ी है। तलाश में हूँ, खोज जारी है मेरे उस अधूरेपन के लिए, मेरे वो सब जो मेरे हकीकत को बयां करता है, मेरे उस अधूरेपन के लिए जो मेरे उस अधूरेपन को बयां करता है। काश यूं बदल रही शक्लों का चलन न हुआ होता, काश यूं बदल रही शक्लों का चलन न हुआ होता। शायद शिकायत मेरे खुद से न हुई होती, शायद मेरी शिकायत मेरे खुद से नहीं हुई होती। वो चुलबुली सी लड़की कभी ठिठकती है, कभी चहकती है, बात बात पर दांत निपोड़ती है। वो अधपगली सी लड़की न जाने क्यों यूं ही हर बात पर बिदकती है। शायद बहुत खूबसूरत रही होगी, शायद बहुत खूबसूरत रही होगी।
जिंदगी उसकी तभी बेवजह, जिंदगी उसकी तभी बेवजह गुनगुनाती है। गुजरती है गलियों से तो चहचहाती है, गुजरती है गलियों से तो चहचहाती है। वो अलबेली भोली सी लड़की है, कभी फफकती भी है। वो अलबेली सी लड़की कभी फफकती भी है। अकेले में खुद से मशवरा करती है, सिसकती है, कुछ यूं ही बुदबुदाया करती है। जो नज़र पड़ जाए किसी की तो यूं खिलखिला उठती है, जो नज़र पड़ जाए किसी की तो यूं खिलखिलाती है, जैसे कोई फूल खिला हो नया फुलवारी में। और खिलखिला उठती है फिर जैसे कोई फूल खिला हो फुलवारी में। जैसे जुगनू चमकता है अंधियारे में, जैसे जुगनू चमकता है अंधियारे में। वो चुलबुली सी लड़की कभी ठिठकती है और कभी अकेले में मशवरा करती है। किसी की मुश्किलें बनने से अच्छा है, किसी की मुश्किलें बनने से अच्छा है अपनी इच्छाओं को दफन कर लो। टूटने से अच्छा कर लो उन सभी गुनाहों का भी इकरार जो तुम्हें जुड़ने के काबिल बना दे। अमन चैन सुकून, अमन चैन सुकून सब ख्वाहिश है। क्या इजाज़त क्या बगावत, इश्क ज़्यादा भी है तो क्या गम है, इश्क ज़्यादा भी है तो क्या गम है। रूठी हंसी और सजाए मौत, रूठी हंसी और सजाए मौत में बस एक सांस का ही तो फासला है। उस पार तो सब शून्य है, उस पार तो सब शून्य है। फिर क्यों रुआसी हो जिंदगी, हाय तौबा बेवजह। मुकम्मल इस जहां में क्या क्या नहीं होता, गर जुबां खामोश और आंखें बेअदब हो जाती। मुकम्मल इस जहां में क्या नहीं होता अगर जुबां खामोश और आंखें बेअदब हो जाती।